Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. एक्सक्यूज मी, 1 किलोवाट का कितने का है? सब यही पूछते हैं। 1 किलोवाट का कितने का है? तेरा UTL है मैंने जाना, मुझे सोलर है अब लगवाना, अब कुछ और समझ नहीं आना, योर स्टार है बन जाना, थोड़ा नजदीक मेरे आ जाना, थोड़ा दिल को मेरे छू जाना, थोड़ा प्यार मुझे समझाना, कहीं तुम छोड़ मुझे मत जाना। 50,000 का भी आ जाना और 53 का भी आ जाना, तूने कौन सा है लगवाना? 50 में PWM ही है आना, बस 3,000 ही और लगाना और लेटेस्ट RMPPT लग जाना, लागत का पूरा फायदा उठाना, 130% सोलर बिजली पाना, सोलर बिजली पाना, सोलर बिजली पाना। UTL है मैंने जाना, मुझे सोलर है अब लगवाना, अब कुछ और समझ नहीं आना, योर ट्रू लव है बन जाना, तो कोई प्यार की बात बताना, दिल में आग लगी तो बुझाना, संग तेरे दूर मुझे अब जाना, देखे तो देख ले फिर ये जमाना, देख ले फिर ये जमाना। तू कोई सा ले ले मेरी जाना, हमने एक ही बैटरी लगाना, अगर फायदे का सौदा है पाना, तू मेरी बात मान ही जाना। RMPPT ने सोलर बिजली ज्यादा बनाना और पैसे का पूरा फायदा दिलवाना, सोलर पैनल ने दूसरी बैटरी बन जाना और 25 साल तक साथ निभाना, 25 साल तक साथ निभाना। तेरी शमा तू बन परवाना, मैं तेरे दिल में अब बस जाना, नहीं तेरे बिन अब जी पाना, साथों जन्म तो साथ निभाना। कुछ भी गड़बड़ अगर हो जाना तो पूरे पैसे वापस ले जाना, मनी बैक गारंटी है जो पाना, UTL गामा प्लस ही तू लगाना। तेरा UTL है मैंने जाना, मुझे सोलर है अब लगवाना, अब कुछ और समझ नहीं आना, योर ट्रू लव है बन जाना, पापा, नींबू पानी कहाँ है? वो पापा घर पे बिजली नहीं रहती है ना, तो मैं आपकी गर्मी का परमानेंट सोल्यूशन करने आई थी। UTL सोलर, भारत का सबसे पसंदीदा व लोकप्रिय सोलर इन्वर्टर ब्रांड। हैं। अब हम टीवी ऐप के बारे में बात करते हैं। इस टीवी में एंड्रॉयड ऐप है जिसका यूज एंटरटेनमेंट के लिए किया जाता है। इसमें एमकास्ट ऐप भी है जिसका यूज आप अपने एंड्रॉयड फोन को टीवी से कनेक्ट करने के लिए कर सकते हैं। ओवरऑल बात करें तो यूटीएल का टीवी काफी अच्छा है, फुल एचडी होने के साथ साथ स्मार्ट एंड्रॉयड फीचर के साथ आ रहा है और यह आपके नजदीकी शॉपी पे भी उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करें।